Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, startups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील आपका होस्ट दोस्त फ्रॉम ईकॉम टेक का तड़का। दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हैं या फिर फेसबुक मार्केट प्लेस में बेच रहे हैं या कहीं पर भी कोई भी प्रोडक्ट्स आप सेल करते हैं, तो ऑब्वियसली आप जानते हैं कि फ़ोटो जो होती है, फ़ोटो की जो क्वालिटी होती है वो सबसे ज़्यादा मैटर करती है। क्योंकि अगर आपने फ़ोटो कहीं से डाउनलोड किया हुआ है, शेयर किया है, वेल एंड गुड, बट अगर आपके पास कोई नया प्रोडक्ट आता है, आपको उसका फ़ोटो शूट करवाना है, आप जानते हैं कि बाहर कहीं थर्ड पार्टी से आप फ़ोटो शूट करवाते हैं तो पर इमेज का कॉस्ट करीबन आ जाता है 20 से 30 रुपये। ठीक है, अगर आपके पास 100 प्रोडक्ट्स हैं तो वो आप इमेजिन कर सकते हैं कि 3 से 4 हज़ार रुपये आराम से आप मान के चलिए कि उतना खर्चा हो जाएगा, 2 से 3 हज़ार रुपये। तो इसलिए हमने ये एक फ़ोटो स्टूडियो किट मंगवाया जो अमेज़ॉन बेसिक्स का है। यस, आप सही समझे, ये इतना बड़ा है, आप देख सकते हैं साइज इसकी। ये अमेज़ॉन बेसिक्स का फ़ोटो स्टूडियो मंगवाया है। अब अमेज़ॉन बेसिक्स का ही क्यों? क्योंकि हमने देखा बहुत सारे फ़ोटो स्टूडियो किट्स थे जो छोटे थे साइज़ में, मे बी होंगे वो 1 फीट बाय 1 फीट का, तो ये है ऑलमोस्ट 2 फीट का। मतलब चारों तरफ से आपको फ्रॉम ऑल साइड्स यू विल गेट 2 फीट स्पेस। ठीक है, तो जिसमें आप बड़े प्रोडक्ट्स भी कर सकते हैं। तो इसको मैं आज अनबॉक्सिंग करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये एक्चुअल में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अगर आपके फ़ोटोज़ प्रोडक्ट्स ज़्यादा हैं तो आप इसको ले सकते हैं। इसमें सस्ते वाले जो आते हैं, मैंने बताया साइज़ छोटी होती है, बट क्वालिटी भी बहुत मैटर करता है। जो लाइट होती है उसकी क्वालिटी, तो ये आपको अमेज़ॉन में आई थिंक अबाउट 9000 के आसपास मिल जाता है, 9400। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखी है, आप वहाँ से जाके भी देख सकते हैं। अब चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये फिटिंग कैसे होता है और इसके बिना फ़ोटो की क्वालिटी कैसी आती है और इसके साथ क्वालिटी कैसी आती है, तो दोनों हम चेक करेंगे। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत भारी है वैसे, सो आई थिंक होगा ये 7 से 8 किलो, रफली 7 से 8 किलो होगा। तो चलिए अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। दोस्तों, अगर पैकिंग की बात करें तो पैकिंग अच्छी है, अमेज़ॉन बेसिक्स है, तो ऑब्वियसली इनकी रेपुटेशन के हिसाब से लोग पैकिंग अच्छी ही करेंगे। तो वैसे मुझे अभी नाइफ की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने हाथ से ही इसको काट ले रहा हूँ। बहुत हैवी है, सो दैट इज़ वन ऑफ द रीज़न कि निकालने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। बट चलिए थोड़ा सा कुछ नया टेक्निक निकालते हैं। तो यस, निकल चुका है। अब इसकी ऊपर पॉली रैपिंग किया हुआ है पॉली बैग से, तो इसको भी निकाल देते हैं। तो ये एक्चुअली इजी टू कैरी है, आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं। ठीक है, कहीं पर आपको ले जाना है तो लोगों ने ये हैंडल दिया हुआ है यहाँ पे, जो एक्चुअल में बहुत मजबूत है, काफ़ी हैवी है। और अगर आप डेली इसको ऐसे ऐसे करेंगे तो भी आपके बाइसेप्स जो है वो बन जाएंगे। अगर हम देखें यहाँ पे तो स्टिचिंग जो है वो अच्छी है, सो फार सो गुड। पीछे की तरफ आपको एक यहाँ पे चेन मिल जाती है, उसके अंदर कुछ आपको प्रोडक्ट्स, कुछ एक्सेसरीज जो है वो आपको देखने मिल जाएगी। यहाँ पे एक छोटा सा पॉकेट है, ये भी एक पकड़ने के लिए है। तो चलिए आगे इसको खोलते हैं। अब इसको ओपन करने से पहले आपको यहाँ पे वेल्क्रो का जो लॉक है उसको हटाना पड़ेगा, और वो हटाने के बाद आप इसको कुछ इस तरह से खोल सकते हैं। तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये जो पोर्शन है या ऊपर की तरफ रखिएगा, और ये जो पोर्शन है उसको नीचे की तरफ। ओके, बहुत भारी है भाई। हाँ, तो जैसे कि आपने देखा ये रेडी हो चुका है। ये जो है जगह, ये थोड़ी सी यहाँ पे आप देख रहे होंगे लटक रही है, तो इसका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। उससे पहले यहाँ पे जो चेन दी गई है इसमें हम देखते हैं कि क्या है। ओके, इसको आप ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक एडाप्टर जो आपके लाइट के साथ कनेक्ट होगा। फिर आपको मिल जाता है एक मैनुअल जो बहुत ज़रूरी है इसके साथ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को शायद पता नहीं होगा कि कैसे इसको इंस्टॉल करना है। एक यूज़र मैनुअल और दिया गया है, यहाँ पे एक केबल दिया गया है, और उसके बाद यहाँ पे ये गोलियाँ भी हैं। ये जो जगह दी गई है यहाँ पे, इसको आप ऐसे ही रख सकते हैं। ठीक है, अब ये जगह देने का एक पर्पस ये भी है कि आप यहाँ से भी फ़ोटो ले सकते हैं। तो चलिए
पहले हम इसको पूरी तरह से फिट कर लेते हैं। ये जो पोर्शन है, ये वाला जो दिया गया है, उसको आप निकाल सकते हैं ऐसे, और ये वाली जो चीज़ें हैं इसको हम साइड में रख देते हैं अभी। और फिटिंग करने के बाद आप इसको जो है ऊपर ऐसे ले जा सकते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स जो है, सो दिस साइज इज़ अबाउट 2 फीट, द डेप्थ इज़ अबाउट 2 फीट एंड द हाइट इज़ ऑल्सो अबाउट 2 फीट। तो दोस्तों अगर आप अंदर देखेंगे इसकी जो फिटिंग है, आप देख पाएंगे यहाँ पे जो है वो पैनल लगाया हुआ है लाइट का, यहाँ पर भी लगाया हुआ है। ओके, दिस पोर्शन। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि इसको फिटिंग कहाँ पे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप, जो लेफ्ट हैंड साइड है यहाँ पे एक पोर्ट दिया गया है जो बाहर की तरफ खुलता है, और यहाँ पे इसका कनेक्शन है। तो ये जो केबल है, ये वाला, ये केबल को हमें लगाना होगा। तो इसकी लेंथ जो है ये एडाप्टर की काफ़ी लंबी दी गई है, जस्ट इन केस कि आपको जो ये बॉक्स है वो थोड़ा सा दूर ले जाना पड़े। सो दिस मस्ट बी अबाउट, मैं आपको बोल देता हूँ, 1 फीट, 1, 2, 3, 4, अबाउट 4.5-5 फीट के आसपास। फिर आपको ये एक दूसरा अटैचमेंट दिया जाता है, केबल जो आपको एडाप्टर में लगाना है, पावर कोड है एक्चुअली, और आपको इधर फिट करना है और फिर उसको प्लग इन करना है। चलिए अभी आपको बताता हूँ कि ये एग्जैक्टली लगता है कहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये दिखने में नहीं आएगा स्टार्टिंग में। यहाँ पे देखेंगे, ओपन करेंगे, यहाँ पे ये पोर्ट दिया गया है, तो हम इसको लगा देते हैं। ओके, तो ये लग चुका है। अभी इसको हम प्लग इन कर लेंगे और देखेंगे कि क्वालिटी कैसी है इसकी। ओके, तो अभी शायद आपको क्वालिटी में ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा, बट क्योंकि सामने ये लगाया हुआ है तो इसको हम पहले स्विच ऑफ कर देते हैं। ओके, तो अभी आप इसकी ब्राइटनेस जो है वो क्लियरली देख सकते हैं। अब ये पोर्शन, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये जो कारपेट यहाँ पे दी गई है इसको आपको खोल लेना है बिफोर यू डू द फोटोशूट, क्योंकि वरना क्या होगा कि आपका वहाँ पे जो एज था वो पूरा दिखेगा। चलिए थोड़ा सा फ़ोटोशूट करके देखते हैं ये क्वालिटी कैसी देता है। तो यहाँ पे मैं आईफोन से भी एक फ़ोटो लूँगा, कुछ फ़ोटोज़, और वन प्लस से भी लूँगा और DSLR से भी लूँगा। तो इन केस अगर आपके पास आईफोन है तो आपको पता चल जाएगा कि आईफोन से भी क्वालिटी कैसी आती है, वन प्लस है या उस कैटेगरी का कोई फ़ोन है तो आपको आइडिया आ जाएगा कि उससे भी कैसा क्वालिटी आता है, और DSLR है तो वहाँ से भी कैसी क्वालिटी आती है, वो भी आपको क्लियरली पता चल जाएगा। तो एक ये जो बॉक्स है उसका मैं फ़ोटो ले रहा हूँ, प्लस यहाँ पे एक एक्शन कैमरा है उसका भी मैं 2-4 फ़ोटो लूँगा अलग अलग एंगल से, सो दैट यू गेट प्रॉपर आइडिया। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इमेजेस लिए वन प्लस से, आईफोन से और DSLR से। आप लोगों ने देखी होगी क्वालिटी कि सब में सबसे बेटर क्वालिटी किस पे है। तो इन शॉर्ट अगर आप फ़ोन से भी ले रहे हैं तो क्वालिटी फ़ोन से भी अच्छी आएगी, DSLR से ले रहे हैं तो ऑब्वियसली अच्छी आएगी। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है दोस्तों, इफ़ यू हैव, मतलब ऐसा कोई आपके पास फ़ोटो स्टूडियो किट है तो आप इसको कहीं पर भी ले जा सकते हो और कहीं से भी फ़ोटो शूट कर सकते हो।
दूसरा एक सबसे बड़ा टिप मैं आपको ये भी देना चाहूँगा कि जो लोग भी फ़ोटोशूट इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, फ़ोटोशूट करके अपने क्लाइंट्स को देना चाहते हैं, वो भी ये जो है बॉक्स, फ़ोटो स्टूडियो बॉक्स, वो ख़रीद के वहाँ पे फ़ोटो खींच के अपने क्लाइंट्स को भी दे सकते हैं, एक अच्छी क्वालिटी वाले फ़ोटोज़, ठीक है। ऑब्वियसली जो भी बहुत सारे सेलर ऐसे होते हैं जो ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, या फिर वो लोग नहीं सोचते कि इनिशियली इतना इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो वो बाहर से करवा लेते हैं। तो 500-1000 रुपये देने में उनको किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। जब मैं एक बार रेगुलर सेट हो जाता हूँ बिजनेस में, तो ऑब्वियसली पसंद करूँगा कि ऐसा कुछ मैं खरीद लूँ या वहाँ से फ़ोटोशूट करूँ। तो एक पहले छोटा सा भी था हमारे पास, लेकिन उसमें क्या है कि लाइट फिट करनी पड़ती थी, काफ़ी झमेला था। यहाँ पे अडाप्टर आपने लगा दिया, निकाल दिया, फोल्ड कर दिया, बात खत्म। तो बहुत इजी होता है। अभी इसको मैं यहाँ से भी यूज़ कर सकता हूँ, चाहूँ तो वेयर हाउस भी ले जा सकता हूँ, कहीं से भी इसको यूज़ कर सकता हूँ। तो दैट्स द रीज़न ये प्रोडक्ट मंगवाया था, सोचा आप लोगों को भी बताऊँ। अगर आप फ़ोटो शूट इंडस्ट्री में आना चाहते हैं तो इसके थ्रू आ सकते हैं, या फिर अगर आपका ई-कॉमर्स का बिजनेस है तो वहाँ से भी, उसके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सो दैट्स इट दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आप लोग मेरे पर्सनल व्लॉग चैनल को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो उसको डेफिनेटली फॉलो करिए, क्योंकि अब व्लॉग्स जो है मैं वहाँ पे अपडेट करने वाला हूँ। तो तुरंत जाइए और उसको सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वहाँ पे मैं काफ़ी सारे अपने पर्सनल, प्रोफेशनल, जैसे कि मैं क्या बुक्स पढ़ता हूँ, कहाँ जाता हूँ, जो भी चीज़ें हैं पर्सनल रिलेटेड, बिजनेस पर्सनल रिलेटेड, वो वहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा। तो इस चैनल में डिस्कस वो नहीं करूँगा ज़्यादातर। सो दैट्स इट, आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, टेक केयर, गॉड ब्लेस यू ऑल।